ये शिवू पहना है घोटला। ये सर्दी खांसी को पूरा ठीक करता है। ये है देसी इलाज, घरेलू नुस्खा। इसके अंदर डला है सरसों को भून लिए हैं, रोस्ट कर लिए हैं। रोस्ट करने के बाद उसको थोड़ा पीस लिए हैं और गरम सरसों का तेल में इस कपड़े को डुबाकर पहनाए हैं, तो इससे पूरा सर्दी खांसी ठीक होगा। ये गांव का घरेलू नुस्खा, देहाती नुस्खा है बच्चों को सर्दी खांसी ठीक करने का।